मेरा नाम सैफ है, मेरे चैनल का नाम है माई बर्ड्स डेली रूटीन एंड ब्लॉग में देखिए आप सब खैरियत होंगे, आपको शौक भी खैरियत होगा। अल्लाह पाक हर किसी के शौक को सदा सलामत रखें, आमीन। सुबह का टाइम में छत पर आए हैं, अपने बर्ड्स की अपडेट देते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की ब्लॉगिंग को अल्लाह के बाबर का नाम से और आपके अपने बर्ड्स के बारे में बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ब्लॉगिंग को। देखते हैं सुबह के टाइम में छत पर आए हैं, अपने परिंदों के लिए विटामिन और कैल्शियम का पानी लाए हुए हैं, साथ में पालक और ये चावल लाए हैं। जंगली परिंदों को भी पानी दे दिया हमने और बाजरा भी दे दिया। सारे पिंजरे बंद हैं, बारिश की वजह से हम लोग थोड़ा सा एहतियात कर रहे हैं। एक एक करके पिंजरों को खोलते हैं, आपको अपने बर्ड्स की अपडेट देते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की ब्लॉगिंग को अल्लाह के बाबर के नाम से और आपको अपने बर्ड्स के बारे में बताते हैं, बर्ड्स की अपडेट देते हैं। चलें शुरू करते हैं आज की ब्लॉगिंग को। माशाल्लाह ये हमारा हीरा का पेयर है माशाल्लाह, साथ में हमारी मिस्सी मुर्गी, दाना बाजरा पालक इनको भी दे दिए माशाल्लाह से खा पी रहे हैं, सेट हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारे ये चारों चिक्स हैं माशाल्लाह से, चारों चिक्स एक्टिव है अल्हम्दुलिल्लाह। और इनको भी हमने बाजरा दाना पालक वगैरह दे दिया, ये भी खाते हैं, खुश है माशाल्लाह से। और आप ये देख सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह इनको भी हमने पालक और बाजरा दे दिए। यहाँ सब देख सकते हैं चारों चिक्स हैं माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। ये यहाँ पर हमारी एक चिक वाली मुर्गी है, इसका ये वाला एक चिक है, साथ में ये मुर्गी भी सेट है माशाल्लाह से और चिक भी सेट है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए, सेहत दे और तंदुरुस्तियाँ भी दे। बाजरा भी खा रहे हैं माशाल्लाह से। ये थोड़ा सा जो है ना ललखड़ा के चल रहा है ये वाला चिक, पता नहीं क्यों क्या मसला है इसके साथ। मैंने इसको विटामिन और कैल्शियम का ये देखें, ये मुर्गी जो है शायद इसको मार रही है, ये मुर्गी इसको मार रही है, आई डोंट नो व्हाई। यहाँ पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारी दो चिक्स वाली मुर्गी माशाल्लाह, इसकी भी चिक्स है, ये मुर्गी भी सेट है माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए, सेहत दे और तंदुरुस्तियाँ भी दे। आप ये देख सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इनको भी बाजरा दाना पालक वगैरह हम दे चुके हैं और माशाल्लाह से ये भी अभी खा पी रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह और सेट भी हैं माशाल्लाह। सारे पिंजरे मैंने खोल दिए हैं और सब अपने अपने फूटों में दाना बाजरा वगैरह खा रहे हैं, सेट हैं माशाल्लाह से, एक्टिव हैं। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए माशाल्लाह। लाजमी बोला करें शौक़ किसी का भी हो, अल्लाह पाक हर किसी के शौक़ को सदा सलामत रखे, आमीन। सबसे माशाल्लाह ये हमारा दफ़े की तरह अल्हम्दुलिल्लाह, इसको हमने पालक सब्ज़ी और पानी दे दिया माशाल्लाह, बिल्कुल एक्टिव अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा ईरानी की तरह माशाल्लाह, इसको भी पानी पालक बाजरा दाना वगैरह दे दिया है, साथ में ये खा रहे हैं माशाल्लाह। और ये काफ़ी अच्छे बाद आपको हम दिखा रहे हैं अपना मिट्ठू, और ये भी सेट है बिल्कुल माशाल्लाह से। मिट्ठू आप देख सकते हैं बिल्कुल एक्टिव है, बोल भी रहा है माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। ये आप देख सकते हैं हमारा मस्करी चकोर है माशाल्लाह, बिल्कुल सेट और एक्टिव अल्हम्दुलिल्लाह। इसको भी हमने दाना वगैरह दे दिया, ये भी सेट है माशाल्लाह, खुश है अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा सफ़ेद तीतर है माशाल्लाह, इसको भी पालक गाजर सब्ज़ी वगैरह दे दी, पानी भी दे दिया, ये भी पीता है माशाल्लाह पानी और सब सेट है। ये भी माशाल्लाह, ये माशाल्लाह हमारा काला तीतर आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमने उस्ताद जी को दिया था और माशाल्लाह से बिल्कुल एक्टिव है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी ये सेट बिल्कुल, और कल इसने माशाल्लाह मुकाबला जीता है, एग्जीबिशन जीता है माशाल्लाह, चौथे नंबर पर आया माशाल्लाह, बिल्कुल एक्टिव है माशाल्लाह, बिल्कुल सेट हो गया माशाल्लाह माशाल्लाह। देख सकते हैं ये हमारा काला तीतर है और बिल्कुल सेट हो गया माशाल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बताएं माशाल्लाह। ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई, लाइक लाजमी कीजिएगा, सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो आसानी तरीके से आप तक पहुँच सकें। रिक्वेस्ट यही करूँगा, नया चैनल है, बहुत बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है, लाइक करें, सपोर्ट करें, शेयर करें ताकि मैं मोटिवेट रह सकूँ, अपने सेटअप को आगे बढ़ा सकूँ अपने शौक़ के साथ और आपके शौक़ को भी आसानी तरीके से पूरा कर सकूँ। कल एक नए व्लॉग के साथ, नई उम्मीद की किरण के साथ हाजिर होते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कल तक के लिए आप मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।